guys, what's up? This is Pranay Jumankar and today I am doing with new vlog. So today my two friends are here. This is Saurabh and Akhil. So guys, आज हम जो vlog करने वाले हैं वो एक साउंड इफेक्ट चैलेंज पे है. उसमें क्या करना पड़ेगा, उसमें हर किसी को एक चीट्स निकालनी पड़ेगी एंड एक चीट्स में कुछ ऐसा लिखा है जो हम तीनों में से किसी एक को ये इस पर एक्टिंग करनी पड़ेगी एंड जो मतलब बचे हुए दो लोग हैं उसमें से एक को ये चीट्स को के बारे में पता होगा एंड देन उसके अपोजिट जो एक है उसको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा. सो गाइस, लेट्स स्टार्ट एंड एंजॉय दिस वीडियो. अभी क्या करते हैं, ये जो मेरे दो फ्रेंड्स आए ना, आज इनके साथ कुछ मजा करते हैं. और आपको एक बात बता दूं कि ये सब फिनिश होने के बाद इसमें क्या है, सब पूरे खत्म होने के बाद लास्ट में एक ट्विस्ट है. आप इस वीडियो को स्किप मत करना बीच बीच में. ये तो बहुत सारे लोग क्या होते हैं बीच बीच में स्किप करके आगे चले जाते हैं जिसको पता ही नहीं चलता कि बीच में क्या हुआ. बीच में भी कुछ ट्विस्ट है और एंड में भी कुछ ट्विस्ट है. और जो हार जाएगा ना, जिसको पनिशमेंट मिलने वाली है, तो आप उसको ऐसी पनिशमेंट मिल जाएगी कि वो याद रखेगा. मतलब फनी है बट आप उसको देख सकते हो. ठीक है, सो लेट्स डू इट. ओके, पहले कौन उठाएगा? हाँ, तो गाइस देखते हैं अभी क्या निकलता है. 30 सेकंड का टाइम है मेरे पास. ओके, तो स्टार्ट कर दो एक्टिंग. ओके, मेकअप करना है. ओके, लिपस्टिक लगाना है. हो चुका है. जल्दी बता ना. 5, 4, फेस मेकअप. 3, राइट. 2. फेस मेकअप गेस किया. ओके, सो गाइस, मुझे 1 पॉइंट मिल गया इसको 1 पॉइंट मिल गया है. एंड एक चीट तो हो गया. अब देखते हैं आगे क्या होता है. मैं तो चीट्स निकालने वाला हूँ. देखता है, पता नहीं क्या निकलता है, कौन सी चीट्स निकलता है. मैं गेस करूंगा. आपको क्या लगता है क्या निकलेगा? चलो देखते हैं. देखते हैं. चलो देखते हैं क्या होता है मेरे साथ. तो देखूं मैं भी चीट. आप नहीं देख सकते जनाब. आप कैसे देखोगे? सो ओके, क्या करना है? सो आपका टाइम स्टार्ट होता है. सो ओके, सो हेल्दी. हेयर स्ट्रेटनर. यस, राइट राइट. यस, यू आर राइट. सो गाइस, जैसे कि इसने बता दिया इसको भी 10 मार्क्स मिल गए. अभी बचा हुआ है एक. देखते हैं इसको क्या होता है. ये सेकंड लेवल में जाता है, नहीं जाता है, या फिर हार जाता है. या हार जाता है. सो नाइस. देखते हैं अब इसका क्या होता है. निकालू? निकालो निकालो जल्दी निकालो. नहीं, मैं नहीं निकाल सकता ना. देखो निकालना है पागल. देखते हैं क्या होता है. ये मेरे बाल ना बहुत बड़े हैं. अब इसके ऊपर मत देखो, मैं स्ट्रेटनर करके यही बताओ. याद. ओके, Okay, इजी guys, बहुत तो ज्यादा अभी इजी मिल गया यार गाइस इसको. बहुत देखेंगे ज्यादा. गाइस क्या है. तो देखते हैं, गेस कर पाता है नहीं. ट्राई. यस, इट्स अ स्लैप. यस, Right. इज द राइट आंसर. जीत गया. 1 गाइस पॉइंट. को 10 पॉइंट मिल गया. तो गाइस, ये भी जीत गया, मैं भी जीत गया, ये भी जीत गया. तीनों को 10 पॉइंट्स मिल गए. कोई आ रहा नहीं है. सो फिर से खेलना पड़ेगा. अगर देखते हैं आगे केस में क्या होता है. और गाइस, अब पता नहीं, शायद कोई ना कोई हार जाएगा. थोड़ा हार्ड है थोड़ा सा आगे केस में स्टेप. सो देखते हैं इसमें क्या होता है. आप में से कोई बताओ, कुछ निकालो. बताइए क्या लगता है आपको? कुछ होगा? क्या होगा? हार्ड होगा बहुत ज्यादा. हार्ड. यस यस. चलो मैं छुट्टी लेता हूँ. देखते हैं ये क्या निकालता है.
तो ये बहुत हार्ड तो नहीं है, अरे कर सकते हैं। ओके चलो क्या होता है, सो अभी मैं इसको देखते करके गाइस दिखाता क्या हूँ। होता है, अभी क्या निकलता है। सो पता नहीं है मुझे, मैं हारना नहीं चाहता गाइस। बताओ कि ठीक है, बता दो। अखिलेश बताएगा। 30 सेकंड्स। कार ड्राइविंग। यस, एब्सोल्युटली राइट। या मैं बहुत जल्दी गेस कर लिया गाइस। इसने बहुत ही एक्चुअली जल्दी मेरा guess माइंड कर बहुत लिया। ज्यादा तेज है ना। 10 पॉइंट्स। तो गाइस मैंने बहुत जल्दी गेस कर लिया और अब बचे ये दोनों। देखते हैं इन दोनों में क्या होता है। अभी निकालेगा नहीं, मैं निकालूंगा। ये कैसे निकालेगा, मेरी भी बारी आएगी ना। मैं भी ट्राई करता हूँ। क्या है? क्या है? So guys, बहुत फनी है। जल्दी जल्दी। रेलगाड़ी। नहीं नहीं, फिर क्या हो सकता है ये, क्या हो सकता है? होगा। no, no, no. बहुत सारा। Ten, 9, जल्दी जल्दी। 5, 4, 3, 2, 1, 0। So guys, जैसे कि ये नहीं बता पाया, so इसको 10 मार्क्स नहीं मिलेंगे। एंड इस सेकंड राउंड में ये तो हार गया। so देखते हैं। एक्चुअली ये शायद हेलीकॉप्टर। ओके, एक्चुअली वो बताया था मैंने, जो ऐसे किया और ऐसे घुमाया, जस्ट लाइक वो ऊपर का घूमता है ना उसका फैन। तो वो था वो। अगर तू गेस कर लेता ना, अभी तक 10 मार्क गए हैं। अब अगर तू इसको, ये अगर हार गया तो इसके 10 पॉइंट्स तेको मिल जाएंगे। सो देखते हैं अब ये क्या करता है। सो इट्स नाउ योर टर्न। ओके गाइस, Guys, देखते हैं अभी क्या कर पाता है। मैं देखता हूँ मुझे क्या मिलता है। जो बताओ मैं या ठीक है, बस लेट्स तू भी सी। देख ले क्या है। मेरे लिए टफ है क्या इजी है, देखते हैं। देखते हैं। यस, हम्म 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 अब इसका गेम होगा, एंड गेम, एवेंजर एंड गेम। रिपीट। गेस कर, गेस कर। 15, वेट 14, वेट 13, प्लेट चम्मच 10, 9, 8, 7, यस 6, सिलेंडर 5, 4, 3, 2, 1। एंड जैसे कि गाइस देखिए आ गया। सो इसके 10 पॉइंट्स इसको मिल गए। एक्चुअली गाइस ये था फूड मेकिंग। फूड मेकिंग इतना इजी था और इतने अच्छे से बता रहा हूँ उसमें ऐसे ऐसे करना। एक्चुअली इसको समझना चाहिए, समझना चाहिए था। बट मेरे जैसे बहुत ज्यादा बुद्धू है, नहीं समझ पाया। सो गाइस जैसे कि अब मैंने बताया था कि अगर कोई हार जाता है तो उसके 10 पॉइंट्स आगे वाले को मिल जाएंगे। सो इसको वो 10 पॉइंट्स मिल गए एंड हम दोनों का स्कोर 10, 20 और पहले के 10। सो इसके 10 और हमारे 20। अब देखते हैं कि अगर मैं हार जाता हूँ तो इसको मिलते या नहीं मिलते। अगर ऐसा होता है तो देन ये भी हमारे लेवल में आ जाएगा, या फिर ऐसा नहीं होता है तो फिर इसको पनिशमेंट मिलने वाले है गाइस। देखते हैं क्या होता है और वो पनिशमेंट में बहुत अच्छे से ट्विस्ट आएगा। देखते हैं देखते So- हैं क्या होता है। Your turn. देखते हैं। इट्स ग्रीन। Oh no, this is not chips. सॉरी ओके, Yeah. देखेंगे क्या आता है।
वेरी इजी बट कर पाएगा ये? मेरे 10 पॉइंट चले जाएंगे लगता है मुझे। सीट देखेंगे अभी क्या होता है। सो एक्शन करके बताता हूँ। एक्शन करके बताएगा वो। ओके डोर क्लोजिंग। ओके राइट। तो गाइस मैंने भी गेस कर लिया, और जैसे कि इसको लगने वाला था अगर मैं गेस नहीं कर पाता तो मेरे 10 मार्क्स इसको चले जाएंगे, बट मैंने गेस कर लिया। तो अभी हार गया एंड कोई चीज बची है। आई थिंक मेरे लिए बची है। ओहो बहुत ज्यादा हार्ड है, बताने में कर पाऊंगा। देखेंगे। गाइस मेरे टाइम में हार्ड की बात है, मैं बोल ही नहीं पाता हूँ एक्चुअली। क्या होगा? गाइस एक्चुअली मेरे को एक्टिंग अच्छे से नहीं आती है, क्योंकि मैं कोई बहुत बड़ा स्टार और एक्टर नहीं हूँ। सो देखते हैं, अब मैं पता नहीं अच्छे से कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा। गाइस अब मेरा टाइम है, और मेरे पास ये है चैलेंज मेरा, मेरे को पता है क्या है एंड मेरे को भी पता है। बताना है। So guys, क्या है और क्या नहीं है। अब देखते हैं क्या होता है। एंड जैसे कि मैंने बताया था कि मेरे को एक्टिंग अच्छे से नहीं आता है, तो मेरे को कहाँ आती है? अच्छा देखो मेरे को भी नहीं आती। इसको आती है गाइस, ये बहुत अच्छे से आती एक्टिंग है कर मेरे लेता है को। और मेरे सामने बोलता है कि मैं एक्टर नहीं हूँ। मेरे को बिल्कुल ही एक्टिंग नहीं आती है। देखेंगे अब। ये गाइस शॉर्ट फिल्म में बनाता है, बहुत ज्यादा होशियार लड़का है, और मेरे को कुछ नहीं आता फिर भी मैं ट्राई करता हूँ। देखेंगे। सो गाइस His time starts now. So देखेंगे। तो देखते क्या होता है मेरे साथ। तो देखते हैं गाइस। ओके मैं साउंड निकालने का ट्राई करता हूँ। ओके। कुत्ता। यस सो गाइस मैंने भी सही गेस कर लिया। यहाँ पे जैसे कि हम दोनों के पूरे पॉइंट्स बराबर है एंड ये बेचारा हार गया। So guys, अब इसको No, बहुत no, अच्छे से no, punishment no. मिलने वाले हैं। अभी क्या क्या है? punishment मिलेगी पता नहीं। उसके पहले एक्चुअली क्या लगता है आपको, पनिशमेंट दिया जाए पहले या बाद में दिया जाए? दे देते हैं, फिर बाद में बात करते हैं, ठीक है? ओके। ओके गाइस। हे गाइस, जैसे कि अभी सब पूरा राउंड कंप्लीट हो गया एंड हमने लेवल भी कंप्लीट कर लिए, और जो हार गए उसको अब पनिशमेंट मिलने वाली है। एंड वो पनिशमेंट क्या है, दो चीज आपके सामने है एंड इसमें से एक चीज इनको ड्रिंक करना है। एक सॉल्टेड है और एक सोर है। सो दोनों में से एक चीज ये ड्रिंक करेगा एंड ये इसकी पनिशमेंट है। और ये चीज मैं आपको बता दूं कि बहुत ज्यादा सॉल्टी है, जैसे लाइक आप इसको मुंह में नहीं रख सकते, एंड ये भी बहुत ज्यादा सोर है। जो आप इसको भी मुंह में रखोगे तो आई थिंक ड्रिंक कर लोगे तो आपको वोमिटिंग भी हो सकती है, बहुत ज्यादा है। सो देखते हैं अभी इसका क्या हाल होता है। Punishment और बहुत हार्ड लग रही है मेरे को। भाई साहब पूरे शांत हो गए, देख के डर गए। अच्छा हो गया, इनको लग रहा है कि अगर ये पी लेते ना तो शायद इनको डर लग रहा कि अच्छा वो सोच रहे होंगे कि मैं तो नहीं हार गया, बच गया बेचारा। मेरा क्या होगा? सो मेरे सामने दो चीट्स हैं, एक सॉल्टेड है और एक सोर है। सो व्हिच वन? I don't know what is it. ओके So I pick this. सॉल्टेड। सो गाइस इसने सॉल्टेड चूज किया है एंड मजा देखते अब देखते हैं क्या होता है। ये ड्रिंक कर पाता है नहीं कर पाता है, ठीक है? सो इट्स पिला दे, अपने हाथ चलो, से पिला दे। ड्रिंक तो नहीं कर पाऊंगा मैं पर पिलाता हूँ। ये तो पिएगा नहीं गाइस, तो try करूंगा। ये तो पिएगा नहीं गाइस, तो मैं ही पिलाता हूँ। आप कुछ नहीं हो। No, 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 no. तो गाइस जैसे कि आपने देखा इससे नहीं हो रहा है। No, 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 no. आजा कुछ नहीं हो रहा, आजा। पिला दिया तुमने।
तो गाइस इसको पीना पनिशमेंट पड़ता है। अच्छा होगा, ये पनिशमेंट हमको नहीं मिल गया, मैं तो नहीं पीता, मैं खुद बता रहा हूँ, मैं तो इसको नहीं पी वो सकता salty था, था। बहुत ज्यादा सॉल्टी था एंड इसने पी लिया। तो गाइस आप इतना सॉल्टी घर पे टेस्ट मत करो, क्योंकि आई नो कभी कभी दोस्तों में एज अ मतलब थोड़ा मस्ती मजाक मजाक चलता चलता है, सो हमने जस्ट मस्ती मजाक के लिए किया है। और गाइस ये थी आज की हमारी वीडियो एंड जिसमें मैं एक्चुअली मेरे दो फ्रेंड्स को यहाँ पे लेके आया बिकॉज मैं भी इन दोनों को मेरे मतलब वीडियो में इन्वॉल्व करना चाहता था, कुछ नया सा मतलब कुछ करना चाहता था। एक्चुअली आई नो ये थोड़ा हर कोई कर लेता है, हर कोई मतलब ये वीडियो बनाते हैं एंड हर कोई ऐसे प्रैंक चैलेंजेस करते रहते हैं, बट मैं भी सोचा कि यार क्यों ना मैं भी कुछ स्टार्ट कर दूं। एंड मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया कि मैं कोई एक्टर नहीं हूँ जिससे को मेरे को एक्टिंग आएगी या फिर मैं कुछ अच्छे से कर पाऊंगा। मैंने अपना 100% देने की कोशिश किया है एंड ऐसे मैं वीडियो बनाते जाऊंगा और थोड़ा बहुत खुद को इम्प्रूव करूंगा। सो जिस तरीके से मेरे और भी अच्छे अच्छे वीडियो आएंगे एंड ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है। सो गाइस आपने पूरा वीडियो तो देख ही लिया होगा। सो गाइस इसको सब्सक्राइब करना मत भूलना। मेरे इसके पहले भी कुछ शॉर्ट फिल्म है या फिर कुछ गिटार की वीडियोस है, आप उसको भी देख सकते हो। इसको शेयर करना थोड़ा सा, ओके। सो गाइस आज का हमारा चैलेंज यहीं पे खत्म होता है। हे गाइस थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग दिस वीडियो, प्लीज लाइक शेयर and subscribe our YouTube channel. थैंक यू सो मच गाइस।